ये वाले टैंक डेकोरेशन को आप 10 में से कितना रेटिंग देना चाहेंगे? आप लोग को शायद पता है, कुछ दिन पहले मेरे दोस्त ने मुझे 5 पोलर पैरेट्स गिफ्ट किया था, लेकिन 5 पोलर पैरेट के अंदर मेरे पास 3 ही बचे हुए हैं। तो बेसिकली ये वाले टैंक में सभी के सभी पोलर पैरेट्स को मैं रखने वाला हूँ। टैंक डेकोरेशन ऐसा किया गया है जिससे पोलर पैरेट्स आराम से सर्वाइव करके जिंदा रह पाएगा। 10 मिनट एलिमिनेशन प्रोसेस करने के बाद हमने फिश को इसमें रिलीज किया। रिलीज करने के बाद इन लोगों का मूवमेंट थोड़ा सा स्लो लग रहा था, उसी की वजह से मैंने थोड़ा सा स्ट्रेस मेडिसिन यूज किया, जिससे ये लोग ज्यादा स्ट्रेस में नहीं जाए। और गिव अवे विनर्स वीडियो कल सुबह आ जाएगा।